यार दोस्तों, होम रेमेडी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर होली खेलने की वजह से आपको सर्दी जुकाम बुखार की दिक्कत हो गई है, बदन दर्द हो रहा है या ऐसी किसी भी तरह की दिक्कत का सामना कर रहे हैं, तो आज के इस वीडियो में हम आपको जो कंपाउंड बताने वाले हैं, इनको जरूर इस्तेमाल करिए। इससे ये सारी दिक्कतें आपकी जड़ से ठीक हो जाएंगी। ये कंपाउंड आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। इनको आप 60 ml की शीशी लेके और सभी की रेगुलर की पैक शीशी पे आप खरीद के ले आइए और घर पर मिक्स करके इनको रख दीजिए। और जब भी आपको ये दिक्कत लगे, इनकी 5-5 बूंद आप दिन भर में 3 बार ले लीजिए। इससे ये दिक्कत आपको बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसी के साथ अगर आपको कफ कोल्ड की दिक्कत ज़्यादा लग रही है तो डॉक्टर की R9 ड्रॉप, इसको 15-15 बूंद दिन भर में 2 बार लीजिए और गुनगुने पानी से लेंगे तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट आएगा। और इनको आप सेवन करिए, आपकी दिक्कतें जड़ से ठीक हो जाएंगी। फिर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। होली की आपको हार्दिक शुभकामनाएं।